अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको कोफ़रेप ड्राप के बारे में बताते हैं। कोफ़रेप ड्राप हिल्टन कंपनी के तैयार करदा हैं। इनमें आईवी लीफ मिक्स होता है। बच्चों के सीने की जकड़न, बलगम को पतला करने के लिए और खांसी से आराम के लिए इंतहाई मुफीद कतरे हैं। नाज़रीन, कोफ़रेप ड्राप अगर आपके बच्चे को बलगम है, उसका सीना बंद हो गया है, सांस बार बार उखड़ रहा है, खांसी रात को सोने नहीं देती, तो आप ऐसे बच्चे के लिए कोफ़रेप ड्राप इस्तेमाल करें। कोफ़रेप ड्राप सीने की जकड़न को ख़त्म करते हैं, बच्चे के सांस को बहाल करते हैं और बलगमी खांसी को दूर करने में मददगार साबित होते हैं। खांसी सर्दियों में बच्चों की एक आम सी बीमारी है। अगर आपके बच्चे खांसी, बलगम, सीने की जकड़न या ज़ुकाम की वजह से होने वाली खांसी से परेशान हैं, तो आप उन्हें कोफ़रेप ड्राप इस्तेमाल करवा सकते हैं। ये हिल्टन कंपनी के तैयार करदा इंतहाई बेहतरीन कतरे हैं। 10 कतरे सुबह, 10 कतरे शाम, 2 साल से 5 साल की उम्र के बच्चों को पिलाए जा सकते हैं। 4 माह से 2 साल तक की उम्र के बच्चों को 5 कतरे सुबह, 5 कतरे शाम दिए जाए। 4 माह से कम उम्र के बच्चे जो हैं, वो अपने डॉक्टर के मशवरे से कोफ़रेप ड्राप इस्तेमाल करें। आखिर में आपको फिर बता दें कि सीने की जकड़न, सांस की नालियों की तंगी, बलगम की ज़्यादती और बलगमी खांसी के लिए कोफ़रेप ड्राप बच्चों के लिए इंतहाई बेहतरीन दवा है। शुक्रिया।